आजकल एक पिक में आंटी जी बहुत तेज वायरल हो रही है, जिनका कहना है कपड़े हो गए छोटे तो शर्म कहाँ से आई। अरे आंटी जी, अगर शर्म कपड़ों से आती तो आपको नहीं आती क्या? ये आ रही है ना, और जरूरी नहीं इंसान को कपड़े से शर्म आनी चाहिए। और प्रॉब्लम ये नहीं कि मोहतरमा जी ने डीप नेक पहन रखा है, प्रॉब्लम ये है कि खुद डीप नेक पहन के दूसरों के कपड़ों पे टिप्पणी की जा रही है। रोटी हो गई ब्रेड तो ताकत कहाँ से आई। हाँ, और वो लोग जो रोटी खाते हैं फिर ब्रेड खाते हैं, जिनकी हजम नहीं होती है ना, फिर वो बैठ के तबीयत से ये सब बना लेते हैं टाइम पास करने के लिए, ताकि वो अच्छे से पच जाए ना। क्या हो गया मेकअप का तो सादगी कहाँ से आई। और वो आंटी जी की शक्ल पे जो लिपस्टिक पाउडर ये सब फलाना ढिमकाना दिख रहा है ना, वो सब हमारे आंखों की धूल है। आंटी जी मेकअप करती नहीं है। खाना हो गया होटल का तो स्वाद कहाँ से आए। स्वाद यहाँ पे है, नमक डाल दो खाने में। इस स्वाद के लिए ही लोग होटल चले जाते हैं, पता नहीं, मुझे तो लगता है पूरा ही हिला हुआ है। इंसान हो गए पैसे के तो प्रेम कहाँ से आए। खुद 20-25 लाख का सोना पहन के इंसान हो गए पैसे के, प्रेम कहाँ से? मुझे लगता है आप आईना देख के भूल गई है सुबह सुबह। आप चाहिए पहले आईना देख के आइए, खुद का हुलिया देख के आइए, फिर दूसरों को ज्ञान दीजिए। तू बया सही कहो, मैं जरूर बताओ। भाया गया सदमे में ये सुन के, लेकिन बहनें अभी भी है। आप दे दो एड्रेस, वो पुरस्कार लेके ही आने वाली है। आपने जो ज्ञान की बातें कही है ना, नहीं मतलब वो हिपोक्रेसी की जो सीमा होती है ना, उसको पूरा बॉर्डर पे भेज दिया आपने। कड़वी सच्चाई बताने जा रही हूँ। बस करो भाई, और कितनी कड़वी बातें करनी है? मुझे तो लगता है पिटारा ही भरा पड़ा है। कभी कभार अच्छी मीठी चीजें भी खा लिया करो, ताकि मुंह से भी कुछ अच्छा निकले।